नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन आपके फेवरेट यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है मैक वन टेक वन। फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से मैं आज आपको अपना एक तजुर्बा शेयर करना चाहूँगा। फ्रेंड्स, कुछ समय पहले बजाज प्लैटिना 100 सीसी कम्फर्टेक में जब मैं इसकी ये फ्रंट वाली ब्रेक को अप्लाई करता था तो स्टॉप करने के थोड़ी देर बाद एक अजीबोगरीब रगड़ खाकर आवाज़ निकलती थी। तो काफ़ी वियर्ड सी लगती थी वो। तो जब उसको मैंने किसी मैकेनिक को दिखाया तो वो कहते हैं कि सर इसमें शायद पानी पड़ा होगा, तो पानी सूख कर आवाज़ इसकी नॉर्मल हो जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। 2 हफ्ते तक मैंने इसको देखा कि जैसा उन्होंने बोला है कि पानी सूखने के बाद शायद आवाज़ बंद हो जाएगी। लेकिन 2 हफ्ते बाद फ्रेंड्स, कहानी कुछ और ही निकली। वो ये थी कि जब मैंने इसको अपने मैकेनिक से ओपन करवाया तो मुझे ये पता चला कि इसके जो ब्रेक लेदर है या ब्रेक शूज़ हैं फ्रंट वाले टायर के, उनकी हालत काफ़ी ख़राब हो चुकी थी। माय डियर फ्रेंड्स, ये देखिए जो ब्रेक लेदर्स बजाज प्लैटिना के फ्रंट टायर में से हमने निकलवाए हैं और इसके स्थान पर नए डलवाए हैं। ये देखिए, काफ़ी बुरी हालत इनकी हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, मुझे मेरे मैकेनिक ने रिकमेंड किया कि सर आप इसको चेंज ही करवा लीजिए तो बेहतर रहेगा। तो फ्रेंड्स, जब मैंने इसको चेंज करवाया और चेंज करवाने के बाद यहाँ नया डलवाया तो जो साउंड, एक क्रीकिंग साउंड थी, वो आना बंद हो गई। तो कहने का भाव ये है फ्रेंड्स, यदि आपके साथ भी कुछ ऐसी ही घटना घटित हो तो आप समझ जाइएगा कि ब्रेक शूज़ बदलने की बारी आ गई है अपने बाइक की, और एक ऑथराइज्ड या तजुर्बेकार मैकेनिक से ही आप ये काम करवाइएगा। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको मेरा ये तजुर्बा पसंद आया होगा और आपकी जानकारी में वृद्धि हुई होगी, और साथ ही में आपके लिए कुछ फ्यूचर में ये बेनिफिशियल सिद्ध होगी। ऐसी ही और वीडियोस को देखने के लिए प्लीज़ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए अपने फेवरेट यूट्यूब चैनल को जिसका नाम है मैक वन टेक वन। थैंक्स अ लॉट फॉर योर सपोर्ट। हैव ए गुड डे।